तो हेलो गाइज, अभी देख रहे हैं आप लोग शाम हो चुका है और अभी हम नदी तरफ आए हैं। तो देखें नज़ारा बहुत मस्त आप लोगों का है, अभी दिखाते हैं। बादल एकदम घनघोर हो चुका है। ये देखिए, यहाँ से देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि वेदर अभी कितना खतरनाक हो रहा है। देखिए हवाएं भी चल रही हैं। ये देखिए हमारा छोटा मोटा नदी। तो चलिए अभी तो अभी हम घर पहुंच चुके हैं और आप लोग देख सकते हैं अभी कितना मौसम खतरनाक होने वाला है। उस साइड देखिए कितना बिजली कड़क रहा है। अच्छा ही अगर बारिश होगा तो पिछले कुछ दिनों से इतना गर्मी, इतना धूप, गर्मी से तो बहुत ही परेशान हो गए हैं हम लोग। और लाइन का भी अता पता नहीं, लाइन कब आता है कब जाता है। इसलिए अच्छा ही होगा अगर बारिश आए तो। और देखिए मेरे पीछे कितना बिजली कड़क रहा है।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। थैंक यू।